ये थी दुनिया की सबसे तेज आवाज। ये आवाज ना किसी परमाणु बम के विस्फोट की थी और ना ही किसी एस्टेरॉइड के गिरने की, बल्कि ये आवाज तो एक ज्वालामुखी के फटने की थी। ये ज्वालामुखी था क्रैकाटोआ। आपको जानकर हैरानी होगी कि इसका विस्फोट 200 मेगा टन से भी ज्यादा था, जो कि हिरोशिमा में गिराए गए बॉम्ब से 10,000 गुना, और टेसार बॉम्ब जो कि दुनिया का सबसे खतरनाक बॉम्ब है उससे 4 गुना ज्यादा है। ये विस्फोट इतना तेज हुआ था कि इसके पास रहने वाले लोगों को 310 डेसिबल्स की आवाज सुनाई दी थी, जो इंसान को मौत के घाट उतारने के लिए काफी है। इसके विस्फोट से आसमान में इतनी राख उड़ी थी कि इसकी वजह से धरती का तापमान 1.2 डिग्री कम हो गया था। आवाज की लहर ने पूरी धरती का 3 बार चक्कर लगाकर 5000 किलोमीटर दूर सुनाई दी थी। कुल मिलाकर इस घटना में 36,000 से भी ज्यादा लोगों की मौत हुई थी, और ये थी उस विस्फोट की आवाज।